शैतान राजी बिस्मिल मैं मैं हूँ मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं हम डिस्कस करने वाले हैं मिलिट्री इंजीनियरिंग सिस्टम के 25 मार्च 2022 के सेकंड शिफ्ट के पेपर को जैसा कि आपको पता है पिछले पेपर के अंदर हमने पच्चीस मार्च का जो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर था उसको डिस्कस किया इसी तरह चौबीस के भी तीनों किए थे तो इन आगे भी हम पच्चीस का जो है थर्ड शिफ्ट का भी करेंगे सो ऑन इकतीस तक करेंगे उसके बाद यू के भी करेंगे असिस्टेंट के भी करेंगे तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों का शेयर करें तो इनका आगे चलते हैं हम अपने लेक्चर की जानेब तो जो सवाल है वो मैं आपको पहला दिखा देता हूँ कि क्या इसका सवाल है क्या तरीकाकार है तो इसमें वही पुराना तरीकाकार एम ई एस सेकेंड शेफ एल डी सी पच्चीस मार्च दो हज़ार बाईस कम्पोज बाई डॉक्टर मोहम्मद इमरान हामसा डायरेक्टर यंग एजुकेशन फॉर मोर पास पोपर पेपर, पेपर सोल्यूशन सब्सक्राइब चैनल एजुकेशन सिस्टम एंड प्रेस द बेल आइकन एंड शेयर विद फ्रेंड्स तो पहला पार्ट क्या है इस्लामिक स्टडी का पार्ट पहला है उसमें पहला है इस्लाम में सबसे पहले राह खुदा में तलवार किसने निकाली तो हजरत जुबैर बिन अवाम ने निकाली थी उसके बाद दूसरा सवाल है मक्के की सरजमीन में सबसे पहले बुलंदाबाज में पाक पढ़ा तो हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद ने पढ़ा था उसके बाद तीसरा सवाल इस्लाम तो में सबसे पहले शहर कौन हुए तो हजरत हसान बिन साबित थे पहले शहर उसके बाद इस्लाम में सबसे पहले शहर किसकी हुई तो अमार बिन यासर की, की।, उसके बाद है तो पहले की तो आदम ने फिर आता है नंबर छह सबसे पहले सर के बाल किसनेडवाया तो आदमी ने मुडवाया और जो तो नाई बना था वो क्या थे हजरत फिर कहता है सबसे तो पहले कलम किसने लिखा

लवारी लवारी पास जो है वो चित्राल और दीप को मिलाता है फिर कहते हैं एम ए ओ वन एम ए कॉलेज बादश इन अलीगढ़ तो अठारह में कॉलेज बना था फिर बात आती है डेट सर सैद अहमद खान सेट एम ए हाई स्कूल इन अलीगढ़ तो वो 75 में था 1875 में स्कूल बाद पहले कॉलेज बाद में फिर कहता है हु इनोग्रेटेड एम कॉलेज इन अठारह तो वो कौन थे लॉर्ड लेटन

तो ये थे लॉर्ड डेप्थॉइस उसके बाद कहता है ड्यूरिंग द अठारह सौ बार सर सैद बाद वर्किंग गेन तो सर सैद बंजूर के अंदर काम कर रहे बिजनूर के अंदर काम कर रहे थे फिर कहते हैं दारुल उमल देवबंद जो है दारुल में देवबंद बिगेन फंक्शनिंग इन आसमाल मास्क एट देवबंद तो वो कब था अठारह सौ थर्ड पार्ट इंग्लिश है तो इसमें मीनिंग उर्दू में बताने हैं डिटेंशन का मीनिंग होता है हरासत गिरफ्तारी मुजाहमत उसके बाद कहता है परसोजन इसका है ताको पैरवी तबाह परसोजन उसके बाद आता है आलवेज का मीनिंग इंग्लिश में फॉर एवर बैटर का कहता है बिगनर फिर कहते हैं कहावतें आउट ऑफ द फ्राइंग पेन इन द फायर आसमान से बिना खजूर में अटका

फिर आगे चले तो हम यू एन ओ तो 24 अक्टूबर को यूएन है। मनाया जाता है। फिर कहते हैं तो है। ये डायरेक्ट जगह न्यू एजेंसी ऑफ एनगोरा उसके बाद कहता है सबसे पहले नोटू का चीन ने किया था किस मुल्क ने चीन ने किया था दुनिया में सबसे पहले सोने की बड़ी कान कहा है जनूबी अफ्रीका के शहर जोजेंस

फिर आ आगत है इन विच कंट्री इज द एशियन सिटी ऑफ टेरेस तो टर्की है एशियन सिटी ऑफ टेरेस वो तुर्की है व्हाट इज मेयर्ड बाय एन एमीटर एमीटर जो होता है इलेक्ट्रिक करंट मेजर करता है विच इज द लार्जर नॉर्वे और फिनलैंड तो फिनलैंड है लार्ज कौन है फिनलैंड माउंट लोगन इज द हाईएस्ट पीक इन व्हिच कनाडा उसके बाद कहता है व्हाट इज द मेन पोर्ट ऑफ इटली तो जियोना उसके बाद कहते हैं व्हाट इज द कैपिटल ऑफ लीबिया तो ट्रेपोली फिर कहता है द रिवर राइज इन विच कंट्रीज तो जर्मनी फिर कहता है इंडस ओरिजिनेटेड फ्रॉम तिब्बत नियर मनसोरवर लेक तो उसके बाद क्या यही थे आपके सवाल मैं उम्मीद करता हूँ आपको इनकी समझ आ गई होगी इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक याद दीजिए हाफिज़